मंगल भवन अमंगल हारी। श्री राम मुलख प्रभु जी जग सुखकारी। भाव प्रभु का गणक ने समझा, फिर भी मन ही रहा वह उलझा। प्रभु की शक्ति गणक ना जाने, इस मिस मन में वह सकुचाने। योगी को तो मैं हूँ जानू, सको न पहुँच उस पास मैं मानू। घोर वनों में वह है रहता, भयंकर मार्ग वहां को जाता। हाथी चीते नर संहारी, जंगली भैंसे भी प्रहारी। नदियां असंख्य मध्य में पावो, ऐसे मार्ग से किमि जावो। सौ को सौ का मार्ग जानो, जाकर मुड़ो ना यह पहचानो। तू भूल कर वहां ना जाना, अपना जीवन व्यर्थ गवाना। बात एक यह और है, समझो मेरे मीत। मंत्रों की भरमार है, तुम्हें ना राह प्रतीत। प्रभु को गणक समझाया, छोड़ योगी की चाह। मंत्र विद्या चाहिए, दूं मैं तुझे अथाह। प्रभु ने गणक को तब बतलाया, मैंने निश्चय है कर पाया। मैं योगी को मिलने जाऊं, जिसका भेद मैं तुमसे पाऊं। जो कुछ मार्ग में कठिनाई, सब झेलूं मैं मेरे भाई। यह निश्चय जब प्रभु का देखा, निज भाव तब गणक उल्लेखा। मन मेरे में अब यह आवे, गुरु दर्शन तुमको हो पावे। मैं मार्ग तुमको बतलाऊं, जैसे योगी मिले सुनाऊं। राजा है एक रण सिंह नामी, मयन नगरी का वह है स्वामी। उसके राज्य में योगी रहता, राजगुरु उसका कहलाता। पर वह ऐसा है वैरागी, राज आदर का ना अनुरागी। वन में कुटिया भीतर वासा, रह एकांत चढ़ावे श्वासा। यदि हो उसको तुमने पाना, समीप रण सिंह पहले जाना। रण सिंह पास भी जाना, है बड़ा दुश्वार। ऐसे ऐसे जन मिले, तुमको करें खवार।
परदेशी जब उस देश में जावे, गुप्तचरों से भेद वह पावे। गुप्तचर उसको मन से सेवें, शत्रु को ना जाने देवें। शत्रु को वे भूल में डालें, अथवा जल के मध्य ही घालें। मंत्र शक्ति से उसे संहारें, अथवा शस्त्र से वे मारें। ऐसा भी जो ना कर पावें, रण से को जा हाल बतावें। राजनीति का वह विद्वान, आगंतुक का करे सम्मान। आदर से वह वश कर पावे, पर की शक्ति हर दिखलावे। मंत्र शक्ति का वह प्रवीण, विपक्ष को कर पावे बलहीन। रण सिंह को तुम जानो, नीति चतुर नरेश। मित्रों का तो मित्र है, शत्रु पाए कलेश। यदि पहुंच उस पास तुम जावो, अवश्य योगी के दर्शन पावो। पहुंचना उसके हां दुश्वार, परदेशी जावे डाला मार। अब तुमको कुछ और सुनाऊं, मार्ग का भी भेद बताऊं। जिन ग्रामों से मार्ग जाए, गणक सभी के नाम बताए। खतरों से भी किया सतर्क, प्रभु उत्साह में लेश ना फर्क। ध्यान से प्रभु ने सुन पाया, मार्ग का जो रहस्य बताया। प्रभु के मन में जागे भाव, योगी को मिलने का चाव। प्रस्थान प्रभु वहां से कीना, राह में ग्राम कालीना। घोर वनों में चल रहे, जग के सृजनहार। जग वैभव को त्याग कर, योगी बाना धार। सदगुरु के मिलाप हित, सहते कष्ट अनेक। योगी गुरु ना सुगम मिलें, सत्य बात यह एक। प्रकट किया मुख राम तब, मग में निज विचार। सौ कोसों का मार्ग है, जिसमें भय अपार। आप हमारे संग हैं, हमें न भय है कोई। पर इस दीर्घ मार्ग से मन सशंकित होए। कर श्रवण मुख राम का, संशय नाथ मुस्काए। चिरंजीव
गुरु मिलन का ना को सरल उपाय। गुरु योगी का मिलना है परम दुश्वार, जब तक तन में प्राण है जग ना माने हार। एक जन्म यदि पूर्ण हो रखे फिर भी आस, अगले भव में वे मिले उन पर हो विश्वास। गुरु योगी की शरण जो चाहे परीक्षा से वह ना घबराए, कठिन से कठिन परीक्षा होए खुशी खुशी वह ले वे सोए। पुरातन इतिहास में तुझे बताऊं, वैदिक काल की बात सुनाऊं। नचिकेता था बाल सुजान, पिता था उसका बहु विद्वान। पिता ने भेजा यम के पास, गुरु योगी जो एक था खास। तीन दिवस यम माथ ना लाया, भूखा प्यासा ही रह पाया। यम ने फिर बहु कीन प्रयास, त्यागे योग की वह जिज्ञास। परीक्षा में वह भया था पास, दीनी यम तब विद्या खास। वेद कहे नचिकेत था बालक परम सुजान, यम से शिक्षा पाय कर बालक बना सुजान। श्री प्रभु राम लाल जी की जय। शरणम श्री सद्गुरु देव जी की जय। शरणम यम ने सब कुछ उसे सिखाया, नचिकेता को योग कराया। यह तो रीत सनातन आई, परीक्षा बिन ना मिले कुछ भाई। यदि हम परीक्षा से डर जाएं, गुरु समीप ना पहुँच न पाए। अब सुनाऊं एक और इतिहास, वैदिक काल का वह भी खास। ऋषिवर एक का सुनो बखान, पिपलाद ऋषि उसका अभिधान। आश्रम उसका परम सुहाना, ऋषियन का वहां आना जाना। दिन एक ऋषि कुमार छे आए, स्मित पाणी आशीष झुकाए। इच्छा योग की उन प्रकटाई, ऋषि की आज्ञा तब हो पाई। कहन लगे हे ऋषि कुमारो, एक वर्ष तुम यहाँ गुजारो। श्रद्धा सहित तप कर पाओ, हमसे फिर तुम योग को पाओ। ज्ञान सकल तुमको दे पाए,
तुमसे कुछ भी नहीं दुराएं। बात कुमारों ने सब मानी, गुरु सेवा में रहे गुरु मानी। एक वर्ष उन इमी बिताया, गुरु सेवा और तप कर पाया। कर कृपा गुरु ने अपनाया, निज चरणों का शिष्य बनाया। एक वर्ष पश्चात फिर दिया योग का ज्ञान, तपस्या का फल पाए वे लौटे अपने स्थान। सुन प्रभु के वचन सब, मिला उन्हें प्रमाण। बिना तपस्या मिलत ना गुरु से योग ज्ञान। फिर प्रभु ने उन्हें बताया, शुकदेव का इतिहास सुनाया। कहा व्यास ने, हे शुकदेव, करनी चाहिए गुरु की सेव। जीव जभी जगती में आए, बिना गुरु ना ज्ञान को पाए। राजा जनक विदेह है तात, उसका जा तुम करो साक्षात। शुक मानी निज तात की बात, पहुंचा जनकपुरी एक प्रात। प्रहरी हाथ संदेश भिजाया, व्यास पुत्र शुकदेव है आया। जनक जान पाया अभिप्रेत, पिता ने भेजा था जिस हेत। जनक ने उसे नहीं बुलाया, कई दिवस बहिर ठहर पाया। कई दिवस पश्चात फिर जब बुलाया पास, लोटा दीना तेल भरा, आज्ञा दीनी खास। इस लोटे को हाथ में लेकर हे शुकदेव, देखो सारी जनकपुरी तेल गिरे ना लेश। तेल गिरा यदि लेश भी, सैनिक जो तव साथ, सर काटेगा वह तव, खड़ग है उसके हाथ। सहम गया शुकदेव भी, राजा ज्ञा को देख, विवशता के वश चल पड़ा, तेल निरंतर पेख। लौटा राजा पास जब, कीना उस प्रणाम। जनक ने पूछा तब उसे, नगरी क्या अभिराम। कहा शुक, हे महाराज, नगरी देखी नाही, मैं तो देखा तेल ही और कुछ भी नाही। प्रसन्न हो तब जनक ने दीना आशीर्वाद,
यही मार्ग कहा योग का, मन टिके निर्बाध। सुखदेव को तब जनक स्वीकारा, योगी सिद्ध उसे कर डारा। शिष्यन को तब बोले नाथ, गुरु शिष्य को करत सनाथ। गुरु लेवें पर परीख कठोर, शिष्य ना त्यागे गुरु का ठोर। हम इस मार्ग को ना त्यागें, गुरु के जा हम पाओ लागें। गुरु कृपा से पहुँच हम पाएं, मन में लेश न हम घबराएं। कठोर परीक्षा गुरु जो लेवे, तो भी शिष्य ना साहस खोवे। हरिश्चंद्र का सुनो इतिहास, जिसके भीतर दृढ़ विश्वास। विश्वामित्र ने ली परीख कठोर, इतिहास में ऐसी है ना और। हरिश्चंद्र का राज था लीना, दक्षिणा का आदेश फिर कीना। बेची रानी इस हेतु जान, दास बना शमशान में आन। पुत्र को जब काटा सांप, रानी शमशान में लाई आप। हरिश्चंद्र ने कफन मांगा, अपने धर्म का वह अनुरागा। रानी साड़ी फाड़ने लागी, प्रकटे विश्वामित्र त्यागी। पुत्र को था जीवित कीना, राजा को भी राज उस दीना। योग शिक्षा फिर उसको दीनी, शास्त्रों ने जिमि वर्णित कीनी। संक्षेप से प्रभु यह कथा सुनाई, शिष्यों के तब मन में आई। परीक्षा से हम भय ना खावें, अपने राह पर चलते जावें। वन में वे थे चल रहे, इस विधि करते बात। जंगली भैंसा आ गया, उनका करने घात। यह एक दृश्य था मौत का, मुड़े तीन एक और। उसकी टक्कर से बचे, ठहर सुरक्षित ठौर। कहा प्रभु हम भय नहीं माने, संकट वन में आते जाने। कृपा गुरु की हमें बचावे, निज पास भी हमें पहुंचावे। चलते चलते बहु काल बिताया, जल कहीं नजर नहीं आया। प्रभु कहा मुख राम को जाओ, जल कहीं से खोज के लाओ। बस्ती देखी मुख राम ने एक,
वहां देखा उस जोहड़ भी एक। जोहड़ पास तब वह आ पाया, देख गदला जल उसमें पाया। जल जोहड़ का गदला भारी, फिर भी पीते वे नर नारी। स्नान करें और जल ले जाते, ढोर भी उसमें गोते खाते। खाली हाथ लौट के आया, प्रभु को सारा हाल बताया। कहा प्रभु हम आगे जावें, अन्य स्थान देख कहीं पावें। चलो आगे चल देखें, जहां मिलेगा नीर। स्नान वहीं कर पावें, उसी जलाशय तीर। चलते चलते दिन ढल पाया, जल कहीं पे नजर न आया। जल बिना ही निशा बिताई, प्रात चले उठ जग सुखदाई। अगला दिन भी बिन जल बीता, वन तो था वह जल से रीता। तीसरा दिन भी जल ना पाया, नारियल जल से काम चलाया। बिन जल भक्त हुए बेहाल, कब तक बीते इस विध काल। दीर्घ यात्रा ना कट पाए, हे प्रभो कुछ करिए उपाय। देख भक्तों की पीड़ा भारी, खोजी प्रभु ने धरती सारी। गीली धरती जहां उन पाई, माटी वहां से खोद दिखाई। एक हाथ पर पानी पाया, चश्मा जैसे ऊपर आया। स्नान प्रभु जी उसमें कीना, नित्य कर्म में निज मन दीना। भक्तों ने भी किया स्नान, जिससे भया सकल श्रमहान। कर स्नान फिर मग पर चाले, प्रभु कृपा को मन ही संभाले। संकट जभी भक्त पर आवे, हाथ देय कर प्रभु बचावे। वन में विघ्नों का नहीं अंत, संकट एक से एक बेअंत। चले आगे एक नदिया आई, नाव खड़ी जिमी हो उतराई। नाविक बैठा आसन लाए, यात्रियों को जो पार उतराए। चार चार पैसे की उतराई, बैठे नाव में प्रभु तब जाई। आधी नदी जब केनी पार, कहा नाविक न लगाऊं पार। चार चार रुपए जो पाऊं, तभी नाव मैं पार लगाऊं।
यदि न देवो यह उतराई। बोड़ू नाव बिन देरी लाई, यह भी संकट एक विशेष। प्रभु समझाया उसको लेश, नाविक झगड़े पर उतराया। मुख राम उसे जल गिराया, तैर कर वह हो गया पार। मुख राम ने नाव लगाई पार, धमकाने लगा बैठ के पार। बदला तुमसे लूं इस पार, जा गाँव में सबन बतलाए। साधुन को ना कुछ को दे पाए, भूख लगी थी सबन को। मुख को बोले नाथ, बाजार से कुछ लाओ, जाकर अपने साथ। नाविक ने था सबन बताया, मुख ने कहीं से कुछ ना पाया। एक मंदिर वहां उस पे खा, भीतर जाकर उसने देखा। भक्तों ने फल थे रख पाए, मुख ने वही उठा कर लाए। मुख ने सारा हाल बताया, प्रभु जी को आहार कराया। तीनों जन आगे चल पाए, सुंदर वन के दृश्य सुहाए। मार्ग अल्प जभी चल पाए, देखा नाविक संग लगी आए। जो भी गाँव मार्ग में आता, जनता को धमका के जाता। साधुन को ना को कुछ देवे, राजा सेवा दंड को लेवे। जो आगंतुक आ रहे, अन्न ना देवे कोई। राजा आज्ञा माने नहीं, दंड पाएगा सोई। ग्राम किसी से अन्न ना पाया, फलाहार से काम चलाया। मैं ग्राम प्रभु आन पधारे, मनहर बस्ती के घर सारे। राजा रण सिंह सूचना पाई, उसने कीनी प्रभु अगवाई। आदर से निज घर ले आया, सुख से प्रभु जी को ठहराया। बहुत सत्कार प्रभु को दीना, परिजन से मिलकर जो कीना। नाविक वहां भी दिया दिखाई, जो था मार्ग में दुखदाई। सह परिवार सेव उसकीनी, आशीर्वाद प्रभु की लीनी। पांच सात दिन वहां विराजे, इंद्र सभा जिमी बृहस्पति साजे। रण सिंह से तब प्रभु फरमाए, हम योगी को मिलने आए।
उसका ठौर ठिकान बताओ, अथवा हमको उधर पहुंचाओ। हम आए पंजाब से, सहते कष्ट अशेष, योगी के दर्शन करें, रहता जो इस देश। श्री प्रभु राम लाल जी की जय, शरणम श्री सद्गुरु देव जी की जय, शरणम।